मम्मी मम्मी रुक जाओ, उसे मत फेंको। मम्मी आप इसको क्यों फेंक रही हो? बेटा ये पूरी तरीके से बर्बाद हो चुका है, इसलिए फेंक रही थी। मम्मी लाओ इसे मुझे दो, और देखो मैं क्या बनाता हूँ इससे। सबसे पहले इस छाते के खराब कपड़े को बाहर निकाल देता हूँ। अब इसके खराब तीलियों को भी काट कर बाहर निकाल देता हूँ। भैया तब तक मैं लाइटिंग ट्री के लिए पत्तियां बना लेती हूँ। अब जल्दी से इसको काट कर इसमें लाइट लगाकर इसको कनेक्ट कर देता हूँ। वाओ, ये तो बन गया। अब चलो पत्तियों में तिलिया लगा देता हूँ। अब जल्दी से पत्तियों को कलर करके इसमें लगा देता हूँ। भैया हम लोग इतनी मेहनत करते हैं, फिर भी पता नहीं क्यों कोई हमारी वीडियो लाइक नहीं करता। नहीं छोटी, ये लोग बहुत अच्छे हैं। ये लोग हमारे सभी वीडियो को लाइक करते हैं। और दोस्तों अब आप लोग बताओ मेरा लाइटिंग ट्री अब कैसा